विनम्र प्रार्थना है और सभी मीडिया कर्मियों से भी, अब इसके बाद हम सब लोग गोल्डन मोमेंट पर एकत्रित होंगे और वहां पे जलपान की व्यवस्था की गई है। मेरा सभी लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन है कि कोई भी मीडिया कर्मी और कोई भी आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता बगैर भोजन करे ना जाए।